नारे रिसालत, नारे रिसालत, दमे तुझे नारे हैदरी, हैदरी। जनाब इज्जत माप वाजिब उल कादर वाजिब उल तजीम गालिब मंजूर साहब पटसिन इन्हां दी आमद अपनी अपनी दुआवां दी कबूलियत बानियां दे मरहूमीन दी बुलंदी दर्जात वास्ते बावाजे बुलंद सलवात। اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا وعينا حتى تسكنه ورزقته وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجا و قائم آل محمد دعا منگو مولا بانیان مجلس دی صفے ماتم وچھائی اے انتظام انسرام محنت کوشش کاوش خرچ اخراجات تواڈا اس مقدس طاہر مطہر ذکر واسطے ٹرایا تمام کربلا دے غریب دے مدہ خانہ دی پڑھائی تے میری مسکین دی نوکری परदे दे अंदरों बह के अल्लाह वांगों वेख के 18,000 मखलूक च हर किसी के मिजाज के मुताबक रिज़्क़ अता करन वाला मेरा इमाम अपने पाक बारगाह च कबूल ते मंजूर फरमा। मेरे मालिक जितने दुआ वास्ते हाथ बुलंद ने इन्हां दे दिल दे विच जिहड़ी भी नेक ख्वाहिश है मालिक पूरी फरमा। सारे मोमन दुआ करे जी सिगर कलब अब्बास सिगरजादे की दरख्वास्त है कि परवरदगार इस जिक्र दे सदके कबूल फरमाए। होर उन्हें कुछ नहीं लिखा, दिल की जिहड़ी भी हसरत है सिगर कलब शाह दे मालिक जिक्र दे सदके कबूल ते मंजूर फरमाए। इलाही आमीन सुम्मा आमीन। मेरे मालिक बारहवें इमाम दे ज़हूर ताजील फरमाए। आमीन भी नहीं पे तुसी सारिआं दे, मैं ढेर सारा सफ़र करके तुहाडी वास्ते आया, दुआ तुहाडे जोगी मंगदा पिया, मोमन दी आमीन रद्द नहीं हुंदी। सारे बोलो मेरे मालिक सानू इस काबल कर दे जो बादशाह नूं अपना चेहरा विखा सकीए। मेरे मालिक भेज बादशाह नूं ताकि परदा गैबत हटा के काबे दे छत ते अब्बास दा अलम लहरा के चेहरे तो नकाब हटा के लोगों नूं दसे जो गौर नाल वेखो मुहम्मद इहो जिहे हुंदे ने। मेरे अल्लाह मुहम्मद मुहम्मद दी पाक आल दा वास्ते मेरियां दुआवां अपनी पाक बारगाह च कबूल ते मंजूर फरमा। दुआवां दी कबूलियत वास्ते सलवात इंज पढ़ो जिहड़ियां मैं मंगियां ने अज ही कबूल। इंज नहीं बा आवाज़े बुलंद सलवात पढ़ो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलवात الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على انبيائه ورسله اجمعين। खुल दिल नाल पढ़ो सलवात। आखिर खल्क़े ही मुरादा व शफीना व तबीब कुलूबना अबिल कासिम मुहम्मद तय्यबीन ताहिरीन मासूमीन। छलक दी सलवात पर कालिदा
وعلى وزيره وخليفته وابن أمه أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي العالمين ذات الصلوات السلام والسلام على سيدة الجليلة المخدومة المظلومة المحرومة عن حق أميرة وسيبيها فاطمہ الزہرا سیدہ النساء العالمین سین دی ذات تے اکھی بند کر دے سبحان اللہ محمد مجروح المقتول بأرض كربلاء وأخته زينب میں صدقے جاوا زہرا دلال تہاڈیاں پتراں دی حیاتی دراز فرماوے دلاں دے وچ جڑے نیک مقصد لے کے بیٹھے ہو حسین دی اماں پورے فرماوے 31 جک والےاں میں محمد دے پتر نو غریب آکھے تسی رو پئے ہو میرا دل چاہتا ہے اس بادشاہ دی غربت دا ایک بند نہ پڑا جا بچیا دی مینو ماں تعظیم تیری اج ہوئی نہیں کیوں اے آدھی ڈھل گئے بخت مدینے دا میں بن مقصد دے روئی نہیں بڑا سونا استقبال کیتے ہی دو ہنجو ہو رہا جان کون پیاد ہے کنوں پیاد ہے جابر ابن عبداللہ انصاری دی دھی اے جابر دیو دھی اے جڑی اس شبیر دے بوئے تو پن کے لے آئی چار یا پانچ سال دی دھی اے او جابر اے تو سا سن دے رہن دے او زاکرین تو جو جڑے ولے اکبر دے جاگیر دے ٹبے تے محمل آئے تے جابر روکے سن دے رہن دے او اے او جابر اے اے وہ جابر جنو پاک محمد فرمایا اے جابر تم پنجا اماماں دی زیارت کرے سے اے وہ جابر جڑا حسین دا بچپن دا سنگتی میرے تے سوال پیدا ہوندا ہے اگر شبیر دا بچپن دا سنگتی ود کربلا وچ اکبر تو پہلے گٹھا کیوں نہیں تجارت کرے دا اے شالہ جوانیاں مانو تجارت کرے آئی تجارت کرن واسطے مدینے تو باہر آئی جب پچھوں بدول دے دروازے تے چدرے لگ گئے اللہ جانے کہ ہر چند بندے کس خیال وچ بیٹھے ہو تجارت کریندا رہیا جڑے ویلے تجارت تو فارغ ہویا اے آندا میرا دل بڑا ادھریا اپنی دھی واسطے آندا میں سامان سفر بدھا ہے بسم اللہ تجارت تو میں فارغ ہوں میرا دل بڑا خوش ہوں جو میں دھی نو ملنا ہے یاد ہے اللہ جانے کیوں آج جڑے ویلے میں تجارت تو فارغ ہوا میرا حال
अल्लाह जाने चंद बंदे किस ख्याल च बैठे हो। याद है मैं दुआ मंगी है मेरे अल्लाह शाला मदीना मुहम्मद दा वसदा होवे। याद है मैं मदीने दा सफर शुरू किया है जिमें जिमें मैं मदीने दे नेड़े आया मेरा हां होर लग गया। अल्लाह जाने चंद बंदे किस ख्याल च बैठे हो। ये आदा मैं दुआ मंगदा रहा मेरे अल्लाह शाला बतूल दे वेड़े च खैर हो गए। ये आदा मैं जिमें जिमें करीब आया मेरा दिल होर घबराया है। ये आदा जेड़े वेले मैं मदीने आके डिठा है लोग आपो अपने कारोबार मसरूफ हैं दुकाना लगी हुई हैं लोगों की आमदोरफ्त जारी है। याद है जेड़े वेले मैं ये डिठा है उस वेले मेरा दिल होर घबराया। याद है हुण मैं दुआ मंगी है मेरे अल्लाह शाला मेरे घर च खैर होवे मेरे को इको धी है जिहड़ी शब्बीर तो पिन के लई है। इहदी धी दी बड़ी ताजीम करेंदी आई दरवाजा खोल के बिस्मिल्ला करके ताजीम करें दी आई। जाबर आ जाए मैं अपने दरवाजे ते आया मैं आके दखल बाब कीता है दर नहीं खुलिया। याद है मैं दरवाजा दोबारा खड़काया है दरवाजा नहीं खुलिया। याद है त्रीजी बार मैं हकल मारी के आख्या ओ मेरी धी मैं तेरा बाबा जाबरा दरवाजा तक खोलिया। याद है मेरी गल करनी आई जब मेरी बच्ची आई इस आके दरवाजा खोलिया जबरा दे क्यामत दा मंजर आई मैं दिठा है मेरी धी दियां पैरां च नालायन कोई मासूम जुल्फां खुलियां हैं सारे च खा के जाबर धी दे पास देखिया दा मेरी जिंदगी च हालत क्यों बनाई आ ते कैं बनाई आ नाले मेरा पुत्र मैनू मेरी गल दा जवाब दे अगे मैं आंदा तू मैनू बिस्मिल्ला दियावे मेरी ताजीम करें दियावे जड़े वेले बार बार जाबर आखे अगे ताजीम करें दियावे बिस्मिल्ला दियावे अज मेरी ताजीम क्यों नू कीती बच्ची निके निके हथ बन्ने ते जाबर दे पासे देख के आ दिए मैनू माफ करे अगे वांगू वे बाबा ते ताजीम तेरी अज होई नहीं क्यों यादिये ढल गया है बख्त मदीने दा मैं बिन मकसद दे रोई नहीं यादिये तेनू खबर नहीं विच यसरब दे शब्बीर ते ज़ैनब कोई नहीं को सुगरा रह गई वतन उते ओ भी रब जाने क्यों मोई लानतुल्लाह अला आदाएहिम मलाउन मिन यौमिन हाज़ा इला यौमिद्दीन अम्मा बादु फकद काल रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन सलवात पर मोहम्मद वाले सलवात इंज नहीं इंज पढ़ो जिमें सवेरे दस बजे पढ़ी दी उच्चे आवाज़ मेरे बाद पढ़न वास्ते मेरे नालों बेहतरीन जाकर सैयद होने के नाते इन्हां दी बाप की हैसीयत है इमाम हुसैन बादशाह दे बड़े मोर याफ्ता जाकर इजाजत है मुर्शिद जाकर इब्ने जाकर इमाम हुसैन बादशाह अरशां दे रंग लाए ते जिक्र इन्हां दीआं नस्लां च कायम दायम रहे। मेरी गरीब दी दुआ है बाबा शहजाद शाह जी मौला तुहानूं अरशां दे रंग लाए। बंदे हैरान हो गए ना बावे होरां दा नां लिया तो बावे होरां दा नहीं लिया ये बावे होरीं किसी तारफ दे मोहताज ही नहीं इमाम हुसैन इन्हां नूं अरशां दे रंग लाए सैयद गुलशन अब्बास बुखारी। तो क्योंकि बाद चों भी मैं ही पढ़ना है तो मेरा दिल चाहता है थोड़े जे टाइम में तुहानू मज़ेदार जी नौकरी सुनाव मैं तो जे तुहाडा दिल होवे भी मैं असा निरा इन दिलों खुराकियां वेख छड़नियां ने तो मैं तुहानू इंज तां नहीं करन देना क्योंकि असी शेखपुरे आए हैं तवज्जो है मेरे वालों वेख्या जी भाजी मैं पाकां दे पाक मैंबर ते आया जी जी लख ते करोड़ वरां बिस्मिल्ला सगों मेरे हिस्से की भी मुरशद पी आया जी नौकर हाँ जी जी मेरा सरदार मैं नौकर हाँ
मैं सर जी मैं नौकरा तुसी हुणे आखो तो मैं इत्थे छड्ड दियां बाबा जी बा जमात पढ़ो सलवा ते कुचे आवाज नाल यार जिहड़े बंदे जानदे हो इस मजहब हक्का दे विच इस मिंबर ते नजायज कब्जा करन वाला लानती हुंदा है ते इहदे तों दूर बहना में गुनाह है वह नियाज़े हुसैन अगे आ जाओ यार मौला दा वास्ता जे मैं मजेदार जिहा माहौल बन जाएगा शाला जी वो पै छड़ दिया जे दीवारा दा सहारा आओ उनका सहारा लो जिंदा आदम तो लैके खातम तक नबी सहारा लेंगे सैयद बाबा कलब बादशाह साहब की मेहरबानी है इत्थे 31 चक्के च मेरा पहला जाना से वैसे ये नहीं भी इस इलाके मैनू कोई जानता ना हो मैं गालिब मंजूर हाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो अरशा के रंग लाए तो मेरा दिल चाहता है जो मैं अपने टाइम इस मिंबर के मुसले ते जिहड़े नमाजे औजब दे सजदे अदा करां मेरी गुफ्तगू दा किबला ओ काबा दहलीज़े इसमत जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा है सारिआं दा दिल अज दी रात मेरी पाक मुअज़्ज़मा दे नज़ूल दी रात है भैया थोड़ा जिहा मेरे नाल बोलोगे भी ना तो फिर भी तुहाडा भला होवे ते कि ना भी बोलोगे तो मैं तुहानू आखणा कुछ नहीं मैं तुहानू सलाम करके टुर जाणा बीबी पाक तुहानू अरशां दे रंग लाए तो मेरा दिल चाहता है मैं थोड़ा जिहा जिक्र जनाब नू उस पाक मुअज़्ज़मा दा सुनावां जिस पाक बीबी का लकब है अकीला बनी हाशम समझ आ रही है जी थोड़ा जहा मूह बोलिया जो वास्ता जी मेरा दिल चाहता है मैं उस पाक मुअज़्ज़मा का जनाब नू तज़करा सुनावां जिस पाक बीबी का लकब है करीमा ए अहले बैत बाबा जी मेरा दिल चाहता है मैं उस पाक मुअज़्ज़मा का जिक्र सुनावां जिस दे रोजे ते अज भी लिखा हुआ मैं तो शाम नहीं गया मेरे भाई गए ने वेख आए ने दुआ मंगना मौला तुहानू ते मैनू भी शाम की जवारी नसीब फरमाए मैं उस पाक मुअज़्ज़मा का जिक्र जनाब नू सुनान लगा जिंदे रोजे ते अज भी लिखा हुआ अस्सलाम अलैका या रब्बुल हुसैन ए हुसैन दा रब बीबी साडा सलाम हो भी तवज्जो है बादशाहदादी तुहानू अरशां दे रंग लाए मेरा दिल चाहता है मैं जनाब नू उस पाक मुअज़्ज़मा का जिक्र सुनावा जिस पाक बीबी का लकब है अमीना ए इमामत बाबा कलब शाह जी मैं की कर सकना मैं ओ ही पढ़ना है जो साडा म्यार है पाक बीबी इन्हां नू जिंदगी दे मैं थोड़ा जिहा अमीना ए इमामत आसान कर दिया कि मक्के दे काफर ते मुशरक जिंद को अपनिया अमानत जमा करान उस अमीन नू जनाब मुहम्मद मुस्तफा दे तवज्जो है थोड़ा जिहा बोलिया जी यार वास्ता इमाम हुसैन बादशाह दा अगर समझ आवे तो बोलना है जिंदे को काफर ते मुशरक अपनिया अमानत जमा कराण जो आनिया माणो उस अमीन नू आंदे ने जनाब मुहम्मद मुस्तफा ते जिंदे को अल्लाह अपने दो इमाम बतौरे अमानत रखे उस अमीना नू बीबी ज़ैनब आदे हाथ खड़ा करके अगले पिछले बोलो सारे हैदरी जहरा दा लाल तुहानू तो वस्तिया रखे शाला जी वो पै मौला पुत्रां दी आयाती कर जे दुनिया का कोई दुख ना वेखो तो मेरा दिल चाहता है मैं पाक बीबी दी शान च या इंज क्यों ना आखा नातक कुरान दियाँ 6-17 जनाब दियाँ जोड़ियाँ पा इजाजत है जी ज़ैनब अबू तुराब की जीनत का नाम है लो बे वास्ता जी अगर समझ आवे तो मेरे नाल थोड़ा जिहा बोलिया जे पाक बीबी तुहानू अरशां दे रंग लाए ज़ैनब अबू तुराब की जीनत का नाम है बाबा जान ज़ैनब अमानतों की अमानत का नाम है शाला जीवो पे मौला तुहाडी जिंदगी करे ज़ैनब अबू तुराब की जीनत का नाम है ज़ैनब अमानतों की अमानत का नाम है जेडे बंदे नू बोलण दी आदत नहीं अज मेरे लो वेख्या जे ज़ैनब अली के खून की तहारत का नाम है शाला जीवो पे भी 31 चक वाले मौला तुहानू अरशां दे रंग लाए बड़ा सोहना पे सुन दियो मैं तो थोड़ा जिहा परेशान होया सां भी पिंड जगह पीर कलब शाह जी मगर क्या बात
जैनब अमानतों की अमानत का नाम है, जैनब अली के खून की तहारत का नाम है। इकत्ती चक्कर हो ए, आ मेरे सिर दे उत्ते कुरान है, ला इलाहा इल्लल्लाह हो मुहम्मद रसूलुल्लाह है, अली उन वलीउल्लाह, मैंने इस पाक कलमे की कसम है, मेरे लो वेख जे जैनब अली के खून की तहारत का नाम है, इस कुरान की कसम है, जैनब हुसैनियत की जरूरत का नाम है। इंशाल्लाह जी वो पै मौला तो अक्षा ने रंग लाए, हाथ खड़ा करके सारे बोलो हैदरी, इंशाल्लाह जी वो पै बात हो शाद रहो। जैनब अली के खून की तहारत का नाम है, जैनब हुसैनियत की जरूरत का नाम है। जितने जवान बैठे हो भाई, जेडे बोल सकते हो, जेडे पाक सैयदा दी कनीज दी औलाद बैठे हो, जिन्हां दियां मावां इस पाक मुअज़्ज़मा दा नाम लैके तुहानूं दुध पिवाया है, अजे सर चाक विखे मेरे पास मैं प्यादा, जैनब हुसैनियत की जरूरत का नाम है। इकत्ती चक्का लियो, माना वजूद शाह में पूरी है करबला, अरे जैनब अगर ना हो तो अधूरी है करबला। हाथ खड़ा करके सारे बोलो हैदरी, आबादो शाद रहो। मौला तुहानूं अरखियां दा रंग लाए, तुहाडा प्यार वेख के छे मिसरे हम्मादे अहले बैत किबला सैयद मोहसिन नकवी साहब दे याद आ गए, इतना सवाब मौला उन्हां दे दर्जात बुलंद करे। ये बंदे थके ने या सलवात थोड़े बंद आँदी पीर कलम शाह जी, उच्चे आवाज नाल पढ़ो यार। मौला तुहाडी जिंदगी करे शाला जीवो पै, अज थोड़ा जहा जाग के सुनोगे तो मैनू भी मज़ा आएगा, मैं घर तक दुआ देंदा जाऊंगा। सैयद ज़्यादा फरमांदा है, जैनब अमूरे अमरे इलाही की जौत है। भाईजान बड़ी मेहरबानी, शाला जीवो पाए, जेडे बंदे जानते हो जिक्र च बोलियां खत्मे कुरान का सवाब मिलता है, थोड़ा जहा मेरे नाल बोलिया जी, अगर मेरा हक बने तो बोलना, ना बने तो ना बोलिया जी। जैनब अमूरे अमरे इलाही की जौत है, जैनब फसीले जबर में भी हक की सौत है। शाला जीवो पाए, जैनब फसीले जबर में भी हक की सौत है, पाकां दे पाक मिंबर दी कसम है, जैनब यजीदियत के इरादों की मौत है। शाला जीवो पै, आबाद हो शाद रहो, शाला जीवो पै, इयो हक के पाक आलिया दे जिक्र बोलन दा, जैनब यजीदियत के इरादों की मौत है, पाकां दे पाक मिंबर दी कसम है, जैनब ना हो तो मकसद शब्बीर फौत है। अज मेरे लो वेखना जड़े बंदे नूं बोलण दी आदत ही नहीं, वेखे मेरे लों हाथ लाया आउंदियां नबज़ां चलदियां होण सही, पाक बीबी दे पाक बाबे दी जुत्ती थल्लों लैके टुक्कर खाण दा आदी होवे, शेखपुरिया अगे चुप कर जाए हो ही नहीं सकदा। अज मेरे लो वेखना, जैनब यजीदियत के इरादों की मौत है, जैनब ना हो तो मकसद शब्बीर फौत है। इकत्ती चक्का लियो, पैयत का जिक्र जिसने किया था इमाम से, जैनब जुबान काट के लाई वो शाम से। मिलके मिलके सारे बोले आ दे हैदरी, ऐ मैं आ रहे के तुहाडा शाला जी वो पै, आ बात हो शाह करो। लो बाबा जी चार मिसरे होर पढ़न लगा, नवा ख्याल ते बिल्कुल नवे मिसरे तुहाडी नजर करन लगा। अज मेरे लो वेखना है, हर जाकरी शान लिखदा साइयां दी, मगर चार मिसरे मैं ये नहीं आखना भी मैं इकत्ती चक दियां दीवारां उत्ते लिख के जाने ने, ना दीवारां तो मीह आवे तो मिट जांदे ने। तवज्जो है, असीं आए हैं शेखपुरियों, मैं दिलां उत्ते नक्श ना करां तो मैं गालिब मंजूर ही नहीं, मगर अज मेरे लो वेखना नियाज हुसैन जौहर व ज़ुल्फ़कार का तेवर में आ गया। पीर कलम शाह जी, भाईजान जितने मेरे मोहतरम बुजुर्ग बैठे हो, नाम बनाम जिन्हें मेरे मातमी भिरा बैठे हो, मौला दी कसम है मेरा ये अकीदा है, और अकीदत भी है हकीकत भी है, ये जिन्हें मातमी बैठे हो, तुहाडी जुत्ती मेरे गरीब दे सिर दा ताज है। पाक बीबी तो नरखियां दे रंग लाण, लेकिन जेडे हल्के दे मातमी हो, पाक सैयदा दी कनीज हो, कनीज दी औलाद हो, अज मेरे लो वेखे जे मैं पिया दा जौहर व ज़ुल्फ़कार का तेवर में आ गया। अज मेरे लो वेखना है, होया कि जौहर व ज़ुल्फ़कार का तेवर में आ गया, तो होया कि ताजे यजीद पैर की ठोकर में आ गया। अज मेरे लो वेखना, जेडे बंदे ने बोलन दी आदत नहीं, आखिरी सत्रह तुहाडी चोली च पाण लगा, अज मेरे लो वेखना है जौहर व ज़ुल्फ़कार का तेवर में आ गया, ताजे यजीद पैर की ठोकर में आ गया। मैं क्या मैं प्या दा बीबी को आता देख के दरबारे शाम में, सबको यही लगा अली खैबर में आ गया।
मेहरबानी पानी ना। कसीदा जन सुनावा जनाब नू सुनाने तुसी अज जिन्ने आखे मैं उन्ने सुनाने ने बावे ते चाह पीन तुर गए ने। चाह तो बाद इंशाल्लाह रोटी भी खा के आउणगे। इमाम हुसैन उन्होंने जिंदगी करे सैयद ज़ादे ने उन्होंने पता है साडा नौकर खड़ोता है नौकरी देंदा है पिया। मैं उन्नी देर खड़ोता जिन्नी देर सैयद ज़ादा ना आवे। बाजमात पढ़ो सलवात बिल्कुल नवा कसीदा तुहानू तो सुनान लगा। एक दो वारा मैं पढ़िया है क्योंकि मैं पुआने भी पढ़िया है डफर के जी ते जिथे जिथे पूरे मुल्क पढ़िया ना। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की कसमें पाकां इज्जत दिती है। बिल्कुल नवा कसीदा ते नवे ख्याल नाल मैं जनाब नूं सुनान लगा। है सारिआं दा दिल मैं जिसका कसीदा सुनाने लगा हूं। हुसैन इब्ने हैदर की भी वो मुश्किल कुशा है। तो ना बस साढ़े को तांज का कसीदा है। हुण जे कुछ बंदे ज़हन बना के बैठे हुण भी हुण ज़ाकर आंदा खैबर दे विच आ साडी फरमाइश ते मरहब नूं लम्मिया पा साड़ी फरमाइश ते मेरे को कसीदा नहीं। मैं तुहानू वो सुनान लगा जिहड़ा शेखपुरिया अजल तो लैके पढ़िया है। तवज्जो है ओ मैं जिसका कसीदा सुनाने लगा हूं। हुसैन इब्न हैदर की भी वो मुश्किल कुशा है। मैं जिसका कसीदा सुनाने लगा हूं। हुसैन इब्न हैदर की भी मुश्किल कुशा सुनाने लगा हूं। हुसैन इब्ने हैदर की भी एक होर नारा नजब दे वाली दा हैदरी इसका कसीदा सुनाने लगा हूं। हुसैन तवज्जो हैदर तवज्जो भी वो मुश्किल कुशा हो करीमा बाबुल हवाइज गाजी की भी सजदा गा। हला जी वो पाए जी बड़ी मेहरबानी जी। मैं नौकर इतने मेरे सामने नहीं आ तुहाडी ज़ियारत करन वास्ते तो मैं आया। ज़हरा दा लाल तुन वसदे सारिआं दा दिले फिरदे थानी। फिर पढ़ के जी फिर पढ़ के जी हो मैं जिसका कसीदा सुनाने लगा हूं। हुसैन इब्न हैदर की भी वो मुश्किल कुशा हो करीमा है कैसे बताऊं मैं कैसे करीमा है कैसे बताऊं मैं कैसे ये बाबुल हवाइज गाजी की भी सजदागा। शाला जी वो पाए आबादो शाद रहो। बाबा जी शायरी का असूल होंदे सदके जावा तरे नालो सानी वजनी होना चाहिए। तवज्जो है जेडे जवान बैठे मुँह बोलिया जे ते सानी नालो शेर वजनी होना चाहिए है। किबला मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी शिया नहीं है ले सुन्नत ओ फरमाते नहीं शास्त हुसैन जागो तो सही ना जेडे जवान बैठे पुत्र बोलिया जे थोड़ा जि मेरे नाल शास्त हुसैन बादशाह एक तीजा काले मौला की कसम जे अगों चुप कर गए ने नहीं ओ फरमाते ने दीनस्त हुसैन जागो तो सही ना इंदे वाली फांस भी मौला तुहाडी जिंदगी करे। दीनस्त हुसैन दीन कौन पियांदे दीनस्त हुसैन शिया नहीं अहले सुन्नत फिरा जे जिस मकाम ते बैठे हो ओ पे फरमांदे ने दीन है ही ओ जो हुसैन आखे। तवज्जो है अज मेरे लो वेखना अगर दीन हुसैन है
मैं दसन लगा मेरी आलिया आलिमा गैरे मुअल्लिमा आकादा दी किस अज़मत तो तौकीर दी मालिक है किस शानो मंजलत दी मालिक है सच आई तो वेख मेरे पास मैं प्यादा नबू तबीज के घर में रिसालत भी घर में विलायत भी इसके घर में इमामत भी घर में बादशाहदादी तो मर्शद रंग लाए जहरा दलाल वस्ते रखे मैं ब्यादा नबूवत भी इसके घर में रिसालत भी घर में विलायत भी इसके घर में इमामत भी घर में अगर दीन शब्बीर है तो ये मानो अगर दीन शब्बीर है तो ये मानो दीने खुदा भी इसकी गिजा से भला है जहरा दलाल तुन वस्तियां रखे हुण मैं लम्मी चौड़ी गल नहीं करनी शेर ते शेर प्या पढ़ना मेरी पाक मौजमा का एक लकब है सानिए बतूल बाबा जी हुण सानी का तर्जमा मैं की करना है ये सुनते रहते हो ना सानिए जहरा सानिए बतूल सानिए बतूल इकती चक्का लियो सचा गल मंजूर की गल सुने मैं प्यादा ये गर सानिए जहरा है तो ये सोच भैया सीधा इनवाद मौला तुहाडी जिंदगी करे शाला जी वो पाए जहरा दलाल थोन वसदे रखे इो हक मैं अगली सत्र ते वेखना बंदा केड़े जेड़ा शेखपुरियां अगे चुप कर जाए सच्चाई ते वेख मेरे पास मैं ब्यादा ये गर सानिया जहरा है तो ये सोच भैया अली के लिए है जैनब अभी हो हिजाबे खुदा ये समझती है दुनिया समझती है दुनिया जिसे वो अली की बेटी के सर की रिदा शाला जी वो पाए आबादो शाद रहो जी शाला तुसी जी वो पाए आज दी रात दे हवाले नाल शेर पढ़ लगा यकम शाबान अपनी मर्जी नाल बगैर जबरील दे सामत नहीं ना तक कुरान बन के मेरी मौजमा उतरी तमाम बीबियां आईया मेरी सैन की जियारत करने वास्ते आसिया हवा मरियम लोबा नूर तमाम बीबियां आईया हर किसे जियारत की आखिर ते दो बीबियां रह गई बाबा जी शेर तो मैं हुण पढ़न लगा मौला दी कसमे क्यामत तक याद ना रहे ते मैं गालिब मंजूर ही नहीं मगर तवज्जो दा तालिबा आखिर ते दो बीबियां बचियां एक दा नाम है जनाबे मरियम एक दा नाम है जनाबे हव्वा ए आ मैनु कुरान दी कसमे ना सिर्फ जियारत नहीं कीती जिथे पाक मौजमा तशरीफ फरमा सन इन इंज तवाफ कीते जिवें हाजी काबे दा तवाफ करदा है और जागो तो सही ना यार तवाफ कीता है वत जनाबे मरियम जनाबे हव्वा दे पासे बैठा है ते जनाबे मरियम दी आवाज आंदी है इसी के ही हाथों में है ये सारी खुदाई लैलातुल कदर के घर ईद गर्दी ले आई शाला जी वो पै भाई शाला जी वो पै कहते ही मरियम हव्वा ने सजदा किया है शाला जीवो पै जी कुल्ला
पढ़िए जी एक होर कसीदा मेरा मस्कीन दा तुसा सुन लिया है। हुण तुहानूं मैं मंजूरे आले मुहम्मद कारी उल कसायद जनाब किबला साईं मंजूर साहब दा कसीदा है। सारिआं दा दिल फिर वास्ता जे अली अलैहि सलाम दा थोड़ा थोड़ा नेड़े हो जाओ यार, थोड़ा जहा नज़दीक हो जाए जाओ यार, जेहड़े जवान उठ पवो। मैं तुहाडा मेहमान हाँ तो मजलूम का जाकर भी हाँ, एडा सोहना पे सुन दौ तो यार बै नुक्कर च गए हो इत्थे आओ। और लुकण वालिआं नूं तां तुसां मन्ने ही नहीं यार, इत्थे आओ पेड़े च शाला जीवो पै आबादो शाद रहो हमेशा वसते रहो। नेड़े आए हो तो मैं दुआ ही देंगा ना मस्कीन घर जांदिआं तकर। पढ़िए साईं दा कसीदा जिन्हें जिन्हों का दिल है साईं दा कसीदा सुनन ते नारा उह जिहा सुनाओ जी जिहा साईं दा सुनांदे सौ। पढ़िए जी तेरा रजब दी हैदर दी माने अल्लाह दे कोलो औंदा घर ले लिया। शाला जीवो पाए शाला जीवो पाए मुंह बोलना नया दोस्तन। तेरा रजब दी हैदर दी माने अल्लाह दे कोलो औंदा घर ले लिया। हो यारो अल्लाह दे कोलो औंदा घर ले लिया। तेरा रजब दी हैदर दी माने अल्लाह दे कोलो औंदा घर ले लिया। हो यारो अल्लाह दे कोलो तेरा रजब नू अली दी अम्मा अल्लाह दे कोलो औंदा घर ले। दीवार विच दर लावण ते कीते शहरे इलम तो ओंदा दर ले लिया। शाला जीवो आबादो शाद रहो यो हक साइयां दे जिक्र च बोलण दा। जिहड़े वेले बच्चा दुनिया ते आउंदा है चार चीज़ां दी बड़ी लोड़ हुंदी है, बच्चे वास्ते दाइयां दी, बच्चे वास्ते खुराक दी, बच्चे वास्ते पोशाक दी और बच्चे वास्ते बिस्तर दी। तवज्जो है मैं दसन लगा अली सरदार दी अम्मा ए चार चीज़ां केड़ी केड़ी जात मंगाइयां सच है ते वेखी मेरे पास मैं प्या अरशा तो बीबी ने हनदाया बुलवाया। जाग तो सही ना जा शाला जीवो मौला तुहानू अरशा दे रंग लाए आबादो शाद रहो यो हक साइयां दे जिक्र बोलण दा मैं प्या अरशा तो बीबी ने हनदाया इज्जत ते अजमत दी खावण दे कीते बचड़े दे कीते ज़बाने मोहम्मद तो कसमे खुदा दी खुराक लिया। हैदर दे पीसर दे वास्ते जबरीले अमी तो उंदा पर ले लिया। शाला जी बोल मौला तुहानू अरशा दे रंग लाए ज़हरा दा लाल तुहानू मस्तियां रखे पलाओ च जी मौला तुहानू पुत्रां नाल बाद सुनन लग पे तो मैं लम्मा पढ़ना जे फिर सारिआं दा दिल फिर खेर पड़ी गए जी जिंदा जिंदा दिल हाथ खड़ा करके हाय दरी हाँ भाई अरशा तो बीबी ने हनदाया बनवाया जन्नत जो खावण दे कीते बचड़े दे कीते ज़बाने मोहम्मद तो कसमे खुदा दी खुराक लिया। हैदर दे पीसर दे वास्ते जबरीले अमी तो उंदा पर ले लिया। हाथ खड़ा करके हाय नारी मिलके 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 जवान दा साथ दे अज भाई।
जी मैं नौकर हाँ, मैं नौकर हाँ। अगला शेर सुनान लगा तुहानू, मेरे ते सवाल पैदा हुंदा है गल बब्बास, ए बीबी कोई आम मस्तूर है, ए अली जे बादशाह दी अम्मा है, ए ओ बीबी ये टुरदी जाए ते अल्लाह दा घर राह दे देंदा है। ओ यार जागो तो सही ना, ए कोई आम बीबी नहीं, ए तो पाक मौजमा अपने जोगा लिया है, आ साडे मस्कीना जोगा की लिया, अंबिया जोगा की लिया है, औलिया जोगा की लिया है, मलाइका जोगा की ले, बल्कि एक होर ऐसी हस्ती है पीर कलम शाह जी, वो मैं शेर दसन लगा सच ही तो वेखी मेरे पास मैं प्या जाऊं, टीचर लिया मलका दा राहबर लिया शिया दा, जाग तो सही ना, जाग तो सही ना, मौला दा वास्ता ही बादशाह दा जी तो मरखा ने रंग लाया मैं प्या जाऊं, टीचर लिया मलका दा राहबर लिया शिया दा, जिन्ना दा कोई भी नहीं दाता लिया उन्ना दा, मंजूर ता सिर्फ आख सकदा नबिया दा नासर दा वलिया दा सेहरा ते, इस तो इलावा खुदा दी कसम बिनते असद ने अपने खुदा तो बिनते नबी दा हम सफर ले लिया। हेलो जी मुर्शिद, नहीं जी बिस्मिल्लाह, ओ कडो जेड़ा बावे और पहलो आंदियां सानू आख्या जे, हाँ जी मेरे मौला जी दुआरी कढ़ो जी, लो जी साइया के कसीदे के उत्तों फिर साइया का ही पढ़न लगे है तो सारे का दिल। मेरे छेवें मासूम दे कोल एक बंदा आया, उस आके पूछा मौला तुहाडे दादे हजरत इमाम हुसैन अलैहि सलाम की जवारी का कितना सवाब है, तवज्जो है जी, सरकार फरमाया 70,000 हज कबूल दा सवाब है, जागो तो सही ना यार, 70,000 हज दा नहीं हजे, मैं सदके जावां बादशाह तायद कर दी थी सैयदादे फरमाते ने सिर्फ 70,000 हजे कबूल का सवाब नहीं, बल्कि इंज आख पाक मुहम्मद फरमाते ने ओ 70,000 हजे कबूल जिन्हें मैं मुहम्मद नाल मौजूद हाँ। इस बंदे आख्या मौला बस, साइया फरमाया नहीं, वो जो घरों टुरद है ना तो कदम कदम तो 70,000 हजे कबूल का सवाब, यह आंदा मौला बस, साई फरमाते ने नहीं जदों टुरद है तो सह सह 70,000 हजे कबूल का सवाब, हूँ तरह सा नहीं पढ़ा जी, हो मेरे मौला दी जवारी जिस गल तो पंजाबी लिखी है तो साइया की गल है तो गल छोटी तो नहीं तो ना ये गल दड़ मार जान दी है, इस जिक्र अगर खुदा ना खासता किसी बंदे नूं बोलन की आदत ना हो इकत्ती चक वाले सैयद की मौजूदगी पिया ना पाका ना मैंबर है मौला की कसम है जिन्होंने इस जिक्र बोलन की आदत ना हो गल दसन वाली नहीं लुकाण वाली होती है, अज मेरे लो वेखे मेरे मौला दी ज़वारी जिस कीती इक वारी ओ काबे दे बादशाह दादी तुम अरखियां दे रंग लाए खंदक दा मैदान असली कुत्ता अमर इब्ने अब्दुद
तवज्जो है। अक्सर बंदे आते हैं भी यार तुम ये खैबर ते खंदक बड़ी पढ़ते हो, भी ये पढ़िया बालों का टुकर लभदा है, होर सन 65 की जंग पढ़ी है। तवज्जो है, विख्या मेरे पास खंदक का मैदान, ये खंदक त्रपया जान दो तुसी सारे। ये कुत्ता आद मुहम्मद कोई जवान है ही तो मेरे मुकाबले च भेज। उस वेले पाक रसूल जवाना लो वेख्या बड़े बड़े लम्मे जवान बैठे सन। सरकार फरमाया है को जड़ा इस कुत्ते की जबान बंद करे। असली कुत्ता है, क्योंकि तुहाडियां गलियां नजरां च कुत्ता वह हुंदा जिहड़ा गलियां बाजारां या गढ़ दे थले टुरदा जांदा होवे, मगर मेरियां नजरां च कुत्ता वह हुंदा जिहनूं रसूल आखे कुत्ता है। जागो तो सही ना। पाक मुहम्मद फरमाया कोई है जिहड़ा इहदी जबान बंद करे, मैं मुहम्मद जन्नत लिख देवां। बड़ा अजीम मजमा मेरे सामने, मैं बड़ी बरीक गल करन लगा जे समझ आ गई। तो एक कमीना दे मुहम्मद कोई जवान नहीं तो मेरे मुकाबले टोरिया, अगर जवान कोई नहीं तो आप मेरे मुकाबले चा। सरकार दूजी दफा फिर फरमाया है को जिहड़ा इस कुत्ते की जबान बंद करे, मैं मुहम्मद जन्नत लिख देवा। 31 चक लिया मेरा तुहाडे तो सवाल है, मौला हुसैन का वास्ता जी पाक रसूल जो फरमाते ने कि है को जिहड़ा इस कुत्ते की जबान बंद करे मैं जन्नत, तो बोलो तो सही ना मैं जन्नत। यह मतलब है पाक रसूल जानते सन, अगे चंद बंदे ऐसे भी बैठे ने जिहड़े अजे तक जन्नती नहीं। मर्जी है ना तुहाडी। जैस कमीने त्रीजी दफा पाक मुहम्मद दे खैमे च नेज़ा मारिया है, याद है अगर मुहम्मद तेरे को जवान भी कोई नहीं तो तू आप भी नहीं आंदा। तो उस अल्लाह नू आख जिंदियां लोगों नू गल्लां सुणांदा है, कहंदा है अल्लाह आंदा है भी जदों तू मुश्किल च फस जाए मैं तेरी आप मदद करांगा। मैनू नहीं पता किन्ने बंदे मेरे नाल बोलदे ने ते किन्नियां नू बुखार चढ़ जाणा है। उस अल्लाह नू आख ओ मेरे मुकाबले चावे। सरकारे अली अलैहिस्सलाम दे पासे पाक रसूल डिठा, मैनू कुरान दी कसम है पाक मुहम्मद डिठा, हाथ वेखे थे यदुल्ला, चेहरा वेख्या थे वजहुल्ला, अखां वेखियां थे ऐनुल्ला, कन वेखे थे उज़नुल्ला, ज़बान वेखी थे लिसानुल्ला। पाक मुहम्मद दी आवाज आनी है या अली, सुनदा जो पे ते उठदा क्यों नहीं। जागता सही ना, जागता सही ना, हथ खड़ा करके आया अली, या अली हुण तू मंज। सरकारे अली अलैहिस्सलाम तुरे, मौलवी अमीर अफजल राकट साहब होंदे सन, एक तुसा तो सुने होने ने, मौला उन्होंने दर्जात पुलान फरमाए, उन्होंने एक जुमला वो फरमाते होंगे जो वे अली तुरे है ना, ये जो उस नबी नू सदे, नबी नू सद नहीं जली नू सदा। जाग तो सही ना, उन्होंने जुमला पे पढ़ना। वह फरमाते या अली इकला दा रुक, कनात दे अंदरों ले गए, अबा पुआई कबा पुआई नालैन पुआई, इमामा हथ च फड़ के लै आए। एक लम्मे जे कद दे बंदे पुछया यार सुला एक की किता जे, अबा अंदर कबा अंदर नाल इन अंदर, ये पग साढ़े सामने पे बंदे हो। पाक मुहम्मद मुस्कुराए फरमाया मैं नाम का मुहम्मद नहीं अल्लाह का रसूल हाँ, मैं जानना बा मेरे जान तो बाद झगड़ा जुत्ती कपड़िया का नहीं होना, पग का होना। दसदा पिया अज भी अली दी है, कल भी अली दी। सरकारे अली अलैहिस्सलाम चलते चलते आ जिंदे मुकाबले चाहे ने, इस आंदियां डिठा है, आंदियां वेख के आंदे या रसूल अल्लाह हुण बच्चे मेरे मुकाबले च पिया भेजना, बालां नूं पिया कलना। सरकार दा सन थोड़ा सी, इत्थे किबला अहमद बख्श भट्टी साहब मौला दर्जात बुलंद फरमाए, वह फरमाते जिहड़े वेले इस अली नूं बच्चा आखे, मुर्शद मुस्कुरा के फरमाते ने अगर मैं बच्चा तो अज मेरे कोलों बच के वहा। मगर मेरे बजुर्ग साई मंजूर हुसैन मंजूर वह फरमाते जेडे वेले सली सरदार नू बच्चा आख्या है, उस वेले मेरे आका अली सरदार दे चेहरे ते जलाल आए, सरकार की आवाज आती है मैं मार के चाट, तो मैं तेरा गाटा त्रोड़ देना। यदा बाल होके गल्लां किवें करना है मैनू जानना है, बाल होके गल्लां किवें करना है मैनू जानना है, जिहड़े वेले बार बारे साखे बाल होके गल्लां किवें करना है मैनू जानना है। उस वेले सरकारे अली अलैहि सलाम दी आवाज पी आंदी है मेरे तो बचने ते टुर जा सच्ची गल दसा देवा, मेरे तो बचने ते टुर जा सच्ची गल दसा दे, हो फुल के मेरे सामने आके मैं तेनू समझा देवा, पिछले मोड़ हिलया होया होर मदाएं
सैयद ज़ादा आ गया। बादशाह दी अरशद दो मिनट विखे मेरे पासे, मैं बड़ा थोड़ा पढ़ना है, एक या दो बंद पढ़ के पीर गुलशन शाह के हवाले मिंबर करन लगा। अज किन्नी रजब है बाबा जी, किन्नी रजब है। चलो सैयदजादे तो शुरू करने, बावे और सवाल करने। बाबा जी केडा सोहना आई हुसैन दा अकबर, एडा सोहना आई शब्बीर उठ उठ के रात नूं मूँह चुमदा आई। जिस अकबर नूं बरछी मारी है ना, तो सजाण दे उस मलाउन नूं, इसका नाम है हसीन बिन नमीर। की नाम है इहदा? बाबा जी तारीख दान हो तुसी, सैयद वी हो, बंद भी बड़ा सोहना लिखते हो, मौला तुहानूं जिंदगी दे ते कलम च होर ताकत अता फरमाए। हसीन बिन नमीर इस कुत्ते दा नाम है, जदों इस बरछी मारी है ते मार के घबराया, नहीं समझ आई तेनू, तेनू समझ नहीं आई, ये बरछी मार के घबराया। इनके सज्जे पासे एक हरामजादा खलोता है जिनका नाम है जजर इबन कैस। जान दे इस कुत्ते नू, ये बाबा जी जंग कुत्ता शिमर दा उस्ताद है। ये बेगैरती दे पासे वेख के आंदा बरछी मारी आ ते इनाम लभसिया, घबराया क्यों है? ये आंदा यार मैं बरछी तो मार बैठा, मैनू लगता है मैं अकबर नहीं मुहम्मद नू कतल कर बैठा। एडा सोहना पुत्र बाबा जी, अशरे च एक जगह ते शहादत किन्नी वार पढ़दे हो? एक बार। अब्बास ओ जवान है जिंदी आस ते बीबी ज़ैनब भरजाइयां लैके ते वतन तो टुरी है, शहादत किन्नी वार सुनदे हो अशरे च? एक बारी। कासम ओ बादशाह है जिहड़ा जींदा आई ते लाश ते घोड़े भज गए। अल्लाह जाने चंद बंदे किस ख्याल च बैठे हो, शहादत जाकर एक बार पढ़ता है। इकत्ती चक वाले जदों अज बिस्तरे ते जाओ तो सोचिया जे मेरा गरीब का जुमला, तो अपने जेह ने सोचा जे जो मुहर्रम दे विच जाकर तैयारी त्रै चार दिन क्यों पढ़ता है? मैनू कुरान की कसम है, करबला च मुहम्मद के पुत्र कुठे ने, मदीने च 28 रजब नूं बतूल दियां धीआं कुठियां ज्यौंदियां कोई ना, बाबा जी जिहड़े वेले जदरे लगे ने। आजादार हो शब्बीर दे जवार हो, पाक मुर्शदादी तुहानूं अरशां दे रंग लाए। दो मिनट वेखे मेरे पासे, अख जाने तो हुसैन सरदार दी 7 सालां दी ओह बुढ़ड़ी धी जाने जिहड़ी टुरदे वेले मुहम्मद दीआं शकलां वाले वीर दे दामन च हथ पा के आंदी है, वे जवानियां माणे तैनूं कहें आख्या मैं बीमार हाँ, अकबर तेरे मत्थे ते सिरा वेख मेरिया मर्जा मुक वैस। सारे समझ गए मैं की पढ़न लगा, मेरा दिल चाहता है थोड़ी जी तैयारी सुनावा थानू हुसैन बादशाह दी, जिन्हां नूं अजे समझ नहीं आई। दूजे लफ्जां च मैं बतूल दे पुत्र दा उजड़न पढ़न लगा। घर बह के अमन ते कीता मशवरा भेण फिराए, बीबी आदी ये दस कितना खर्च दिन उते मैनू लिख दे चन ज़हरा। तेरा सीने ते हाथ होना चाहिए, ये अकबर दा मातमी है। रो पाए हो, मैं प्यादा घर बह के वस दे दौर दे विच ते कीता मशवरा भैन फिराए, बीबी आदि ये दस कितना खर्च दी ते मैनू लिख दे चन ज़हरा। दरबार दे विच जिने बच दे दीन बचा, हाथ
खमार तेरे मजहब च मातम जाए। जी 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 मैं नौकरा, मैं नौकरा, यो हक गरीबा नु रोवना। बड़ा सोहना इस्तकबाल किया। मैं चार या पांच मिनट होर पढ़ना है, रोवना लिया मैं केड़े वेले का बंद पढ़िया है। 28 रजब दा दी है, ए दी ओ दी है, जिड़े दी जहरा दा लाल भैणा दे जनाजे मामला ते सवार करके करबला दे पासे तुरिया है। ए 28 रजब दा दी ओ दी है, जिड़े दी जहरा दा लाल नाने दे रोजे ते आया है। छेकड़ी सलाम करके आदाई दाना, तेरी उम्मत मैनू तेरे शहर च रहण नहीं देंदी। ये 28 रजब दा दी ओ दी है, जिड़े दी जहरा दा लाल हत्था नाल जंदरे मारे ने। मेरिया मावा भैणा, मेरिया मुरशदादियां आईया बैठिया, उस दुआ मंगो शलक से धी दे सामने उनका बेकाबू बंद ना हो। मैनू कुरान की कसम धी बर्दाश्त नहीं कर सकती। जिड़े वेले आखिरी ताक वलाया है ना जहरा दे लाल, दामने अबाच हथ सैयद दी आवाज आती है कौन है, बीबी दी आवाज आती है मेडू देख मैं तेरी भेण ज़ैनब, बीबी दी आवाज आती है हुसैन किन तैयारियां नी, सैयद दी आवाज आती है अम्मा दी जई मैं इराक वैना। फिर गुलशन शाह जी जेडे वेले सैयद आखे ना मैं इराक वैना, अंज हैरान होके फिराल नो वेख के आदिए इराक वैना है ते जंदरे मार के। नहीं समझ आई यार तेनू? सैयद की आवाज आती है हार जंदरे मार के, बीबी की आवाज आती है तिम मैं, सैयद की आवाज आती है अम्मा दी जाई ओ वादा भुल गई, जदा 1,24,000 अंबिया च नानी नू सुल्तानी दी पग बनाई। तै ज़ैनब आख्या हुसैन तू जाने करबला जाने शाम जाने ते बतूल दी धी जाने, अम्मा दी जाई तेरे तो बगैर मेरा मिशन नामुकम्मल है, पर शरीयत दा कानून है जनाबे अब्दुल्ला तो इजाजत लेनी पवी है। अगर अब्दुल्ला इजाजत देवन तो तुसा मेरे नाल वंजना है। रोवणा लिया जेड़े वेले अब्दुल्ला दा नाम आया है, कुरान भिरा दे चेहरे दी कारी भेण वीर दे चेहरे दी तलावत कीती। अज भिरा दे पास देखिया दी सुन वे वीर मैं हुणे इजाजत घिदी आनी आ, पर एक वारी मेरे नाल मेरी मां दी कब्र ते चल। औखे वेले मावां याद आउंदियां। रोवणा लिया मेरी सैन भिरा नू नाल लै के मां दी कब्र ते आईए, मैनू कुरान की कसम इहो जी गल कीती इस बतूल सैन की कबर ऐरिया तई हलीए, होया की ए मैं प्यादा तनजीम हसन दे कातला दी, ते जदा शाम दे मुल्क ते छा गई इस्लाम नवाज कबीले तो छुट वतन दी आबो हवा। अल्लाह जाने चंद बंदे किस ख्याल भैन गल्लां करदी रही करबला दा गरीब बाबा जी चुप करके सुनदा रहा। जिहड़े वेले भैन दियां गल्लां मुखियां सैयद दी आवाज आंदी अम्मा दी जाई अगर इजाजत देवे ते गल मैं करबला दा गरीब भी मां नाल करां चा। जेडे रोवन की नीयत आयो मौला की कसम बंद हो पढ़न लगा जिंद ते मोहर लगी हुई है। जेड़े वेले सैयद आख्या अम्मा दी जाई अगर इजाजत देवे एक गल मैं करबला दा गरीब कर ला मां नाल। अज विरा दे पास देख के लख गल कर वे भैन कुरबान वजी सैयद की आवाज आंदी अगर मैनू गल करन देवनी आ ते मेरे पासे ना वेखी। एक अति चक्का लिया मैनू कुरान पाक की कसम है कोई एडी जुरत वाली अली दी धी आई फिरा दे पासे कंड करके खड़ गया। सगे टुरदा है टुरदा है मां दी कबर दे कोल आ पैर आले पासो बांधा बांधा मिट्टी ते बह गया। सगे पैर आले पासो मां दी कबर दा बोसा लिया है मैं गलत पड़ा बतूल दियां धियां गुंगिया करके मौत दे देवन। मैनू कुरान दी कसम है सैयद मां दी कब्र दे नाल इन लेते जिवें मावां दे कोल छोटे बच्चे समदे ना।
अल्लाह जाने चंद बंदे किस ख्याल बैठे सैयद सज्जा बाजू मां की कब्र रखे मां की कब्र तो हाथ ना लाया मां की कब्र ते बहुत खड़े के सैयद रोकया दे तेनू आखरी वेले मिलन आया अते आया करन सवाले मेनू माफ करी तेरिया नुआ धियां खिंदी वैना सफर विच सदके जावां तेरिया कुकाली दी दिया तुन सैयद रोकया दे तू मां जुए तेनू दसनाया मेरा वतन ते वलन मोहा सैयद दे मैं मरी वन पिया वेले हो मैं वलने कोई मोमिनीन।